बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये डेल की क्रोमबुक है। इसका मॉडल नंबर है क्रोमबुक 113189। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, चार्जर इसका प्लग इन की है तो ये इसकी चार्जिंग की लाइट ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन मैं पुश कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाह, ये पावर वाला बटन पुश किया लेकिन ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा। ठीक है, किसी किस्म का कोई जो है ना ये रिस्पांस नहीं कर रहा, ना ये लोड ले रहा है, चार्जिंग भी नहीं हो रही किसी किस्म की। तो इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें आया है। इसको चेक करते हैं और फिर करते हैं प्रॉब्लम क्या है, कौन सी एरिया में प्रॉब्लम आ रही है इसको। तो उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। बिस्मिल्लाह, चलें स्टार्ट करते हैं। इसको ओपन कर लेते हैं पहले। ठीक है, कंप्लीट ओपन करेंगे स्क्रू बैक से ओपन करके। तो उसका मदरबोर्ड बाहर निकाल के तो इंशाल्लाह चेक करते हैं इसको।